60 रुपये में मिलने वाला होटल रेस्टोरेंट का लच्छा प्याज आज हम बनाएंगे 15 से 20 रुपये में। तो देखिए मैंने सबसे पहले प्याज को मैंने काट लिया है रिंग शेप में, ये देखिए इस तरह से। फिर निकाल लेंगे हम सारे रिंग्स और इसको डाल देंगे हम ठंडे पानी में, जिससे कि इसका क्रंच बना रहे। और इसमें डालेंगे हम काली मिर्च पाउडर, चाट मसाला, और डालेंगे इसमें हम नमक, लाल मिर्च पाउडर, और डालेंगे इसमें हम नींबू। रेस्टोरेंट वाली लच्छा प्याज बन के हो गई तैयार।